कालू कव्वा की वापसी। एक पाकशीपुर का जंगल बहुत बड़ा था। वहां हर तरह के दरख्त, पौधे और रंग बरंगे परिंदे रहते थे। लेकिन एक दरख्त, एक बहुत बड़ा बरगद का दरख्त, वो सबका सरदार था। इसी बरगद की शाखों पर तमाम परिंदों ने अपने अपने घोंसले बनाए हुए थे। सब मिलजुल कर रहते, मेहनत करते, अपने घोंसले संवारते, दाना जमा करते। लेकिन एक परिंदा था जो सबसे अलग था। वो था कालू कव्वा। कालू कव्वा जरा काहिल सा था। न काम काज करता, न घोंसला ठीक करता। बस सारा दिन चश्मा लगाकर अंधेर से अलिफादेर एक शाख से दूसरी शाख पर फुदकता रहता। वो अक्सर कहता, मैं काला कव्वा हूं, मेरा दिमाग मेरा बादशाह है, क्या फायदा मेरे लिए करो भाई, मैं मजेदार हूं कैरो। परिंदे अक्सर इसे समझाते। एक दिन चिड़िया ने कहा, कावा कालू, तुम सारा दिन यूं ही घूमते रहते हो, जरा अपने घोंसले को तो देखो, बारिश में परेशानी होगी। कालू ने लापरवाही से कहा, अरे कहाँ होती है इतनी बारिश, रोज रोज काम, थोड़ा मजा भी जरूरी है। चिड़िया ने अपने घोंसले की मुरम्मत की और खुशी से बोली, अब मानसून में कोई मसला नहीं होगा। कालू तुम भी घोंसला ठीक करो, मैं मदद भी कर दूंगी। कालू ने हंसते हुए जवाब दिया, अरे कुछ नहीं होता, मैं बादशाह हूं बादशाह। उधर तमाम परिंदे अपने घोंसले संवार चुके थे, खुराक भी जमा कर ली थी। अब सब बारिश का इंतजार कर रहे थे। फिर अचानक बादल छा गए, जोरदार बारिश शुरू हो गई। सब परिंदे अपने अपने घोंसलों में महफूज बैठे थे। लेकिन कालू तो अब घबरा रहा था। इसका पुराना टूटा फूटा घोंसला पानी से भर गया। वो एक कोने में कांप रहा था। चिड़िया ने मजाक में कहा, ओहो कालू भाई, बारिश में नाच रहे हो या जिम रहे हो, वही अपना गाना गाओ ना। कालू शर्मिंदा होकर कुछ ना बोला। चिड़िया ने फिर नरमी से कहा, चाहे कुछ भी हो, तुम हमारे पड़ोसी हो, आओ मेरे घोंसले में आओ, ये लो कुछ दाने भी खा लो। जब बारिश रुकेगी मैं तुम्हारा घोंसला भी ठीक कर दूंगी। कालू को चिड़िया के घोंसले में पनाह मिली, खाना मिला और सुकून मिला। बारिश राकी तो चिड़िया ने घोंसले की मुरम्मत भी की। कालू ने सिर्फ सर हिलाया, लेकिन जुबान से कुछ ना कहा, बस पुराना गाना गाने लगा, मैं काला कौवा मनहूस बादशाह, भाई काम करो तभी आएगा मजा। अब जंगल में बारिश खत्म हो चुकी थी। सूरज निकला, नीला आसमान चमका और सब परिंदे अपने घोंसलों से निकले। फिर गीत गाए, खेतों में दाना चुगा और जिंदगी की खुशियां लूट आईं। और कालू अब बदला बदला सा था। अब वो सिर्फ अलिफाड़ों नहीं भरता था। जहां कहीं भी कोई टूटी शाख, कोई गिरा हुआ तिनका नजर आता, फौरन अलिफाटे कर अपने घोंसले की मुरम्मत में लग जाता। एक दिन चिड़िया ने हंसते हुए कहा, अरे कालू, तुम्हें क्या हो गया है, अब तो तुम हमें भी काम पर लगा रहे हो। कालू मुस्कुरा कर बोला, चिड़िया बहन, अब समझ आया है, दिमाग बादशाह तब बनता है जब दिल से जाड़ा हो। सिर्फ बातों से कुछ नहीं होता, मेहनत भी जरूरी है। सब परिंदे हैरत से कालू को देख रहे थे। अब वो छोटे परिंदों को घोंसले बनाना सिखाता, बीमारों को पानी पिलाता और तन्हा परिंदों को दोस्त बनाता। फिर एक दिन जंगल में एक नया परिंदा आया, मोटो तोता। मोटो तोता पहले वाला कालू था। वो सुस्त, मगरूर और शरारती था। वो दूसरों के घोंसलों के पास शोर मचाता, दाना चुराता और सबको तंग करता। कालू ने नरमी से इससे कहा, मोटो भाई, ये तरीका ठीक नहीं, हमें जंगल में सबके साथ मिलकर रहना चाहिए। मोटो जोर से हंसा, हा हा हा, तुम मुझे सिखाओगे, तुम तो खुद पहले ऐसे ही थे। कालू ने कुछ ना कहा। वो सब परिंदों को इकट्ठा किया। सब ने मिलकर एक नया घोंसला बनाया जिस पर लिखा था, मदद को ना घोंसला। ये जगह उन परिंदों के लिए थी जो बीमार हो या परेशान। फिर एक दिन मोटो बीमार हो गया। बारिश आई, इसका घोंसला टूट चुका था, वो तड़प रहा था। कालू इसे अलिफाटे कर मदद कोना ले गया, पानी पिलाया, दाना दिया और उसका ख्याल रखा। मोटो हैरान होकर बोला, तुमने मेरी मदद क्यों की, मैंने तो तुम्हारे साथ बुरा किया था। कालू ने मुस्कुरा कर कहा, क्योंकि एक वक्त था मैं भी तुम्हारी तरह था, लेकिन किसी ने मेरी मदद की
और इस दिन से मेरी जिंदगी बदल गई। अब मैं चाहता हूँ कि तुम भी बदलो। मोटू तोता शर्मिंदा हो गया और वादा किया कि वो अब सबके साथ नरमी से पेश आएगा। सबक: कभी भी किसी को इसकी गलती पर छोड़ ना दो। हो सकता है आपकी एक नेकी इसकी पूरी जिंदगी बदल दे।